संबलपुर में पुणी धरा पड़ा विपुल परिमाण कोरेक्स 5000 बोतल रु अधिक कोरेक्स जबत कर 20 जन को गिरफ्त कर बरईपाली पुलिस। कटकू संबलपुर को पिकअप रे एही सबु कोरेक्स आसुथिबा बेले पुलिस पिकअप वैन धरिथिला। गोटे पिकअप वैन और गोटे कार सहित अभियुक्तों नगद 40,000 टंका जबत करिछि पुलिस। ये बड़ खबर। संबलपुर में पुणी धरा पड़ा विपुल परिमाण कोरेक्स 5000 बोतल रु अधिक कोरेक्स जबत कर 20 जन को गिरफ्त कर। अधिक आलोचना और सूचना देवाई गुणमणि विश्वाल आम सहित लाइव रे जोड़ी जाइछन्ती संबलपुर ब्यूरो चीफ। गुणमणि ये सबुठ बड़ कथा होची ये थरे नु लगातार भाव में संबलपुर को भी टार्गेट करुछन्ती एही बेपारी माने जे किभली भाव में विपुल परिमाण कोरेक्स से स्थान को नहीं पारिबे बिक्री करि पारिबे से स्थान रो अन्य स्थान को भी चालान करि पारिबे। निश्चित भाव में देखु ये 20 जन बर्तमान अभियुक्तों को निया जाउछि एवं एमाने सबू गोपालपाली अंचल रे कोरेक्स आनी कथा उल्लेख रही। गोटे पिकअप एवं गोटे 4 चकिया गाड़ी गोटे निर्दिष्ट कंपानी ये सबू एमाने पुलिस जबत करिछि एवं कथा होछि जे 5100 बोतल गोटे छोटे अमाउंट नुह 5100 बोतल जबत करने सहित घटना 20 जन को गिरफ्त करिछि। ये चित्र आप देखुए संबलपुर एसपी कार्यालय सम्मुख ये प्रेस मीट ये सबू कोरेक्स जबत होता कथा पुलिस बर्तमान उल्लेख करुच्ची। मजिस्ट्रेट को उपस्थित में सब सिल कर देखुए जे किभली भाव में 5100 बोतल कोरेक्स जहाँ कटक संबलपुर को चालान होता चोरा चालान होता जहाँफल ये सबू बिक्री होता एवं दीपावली रही पर्वपर्वाणी रही यही समय यही सबू कोरेक्स को युववर्ग मध्य बिक्री करा गोटे मोटा रकम पैसा हासिल करा संबलपुर को विभिन्न समय राज्य बाहर कोरेक्स आसुवा कथा उल्लेख रोचे एवं आपण सीधा सड़क दृश्य देखुवे जे किभली भाव में या बंडल रे बांधिकी पुलिस सीज करिछि। आपण देखुवे एठी पाखापाखि 15 बंडल एवं तले 2 बंडल 17 बंडल कोरेक्स रखा जाइथिबा कथा ए सामना को आछि। कि समय पर संबलपुर एसपी एने सांबादिक सम्मेलन करिवे जे प्रकृत रे ये सब कोरेक्स कोठु आस्तला पेडलर माने के थिले एवं कटक ना आउ कोठु यार चेर लंबीची कहीं ना कलिकतार विभिन्न समय कोरेक्स आस्तुवा कथा कह जाए किंतु एते बड़ धरणर कोरेक्स पूर्व संबलपुर को आउ थे आसला आप देखिए सदर पुलिस एवं धनुपाली पुलिस टाउन पुलिस विभिन्न समय जबत करता थे 15,800 बोतल गोटे दिन जबत होता एवं ये चित्र आप देखुए जे ये सबू वर्तमान ये संबलपुर एवं संबलपुर पर बरगढ़ जिला को जाता ना केवल संबलपुर बिक्री होता या तो निश्चित भाव में सांबादिक सम्मेलन में खुलासा हम किंतु एते बड़ अमाउंटर निश्चित भाव में कोरेक्स पुलिस जबत कर पुलिस को गोटे सफलता मिली एवं या ही कह जे संबलपुर आज भी युववर्ग मध्य जो कोरेक्स को लेकर जो कोरेक्स मय ही सारा कोरेक्स गासी सारा ताकू लेकर गोटे चढ़ा दर या सब को बिक्री होउछि एवं जो युववर्ग पाखे निशा ग्रासी सारा से किणी था जहाँ पुलिस बर्तमान भंडूर कर घटना तो मात्र 20 जन अच्छा गोटे निहाती भाव में रैकेट काम करते कौन दुईमत ना पुलिस से केते शीघ्र पहुंचुची भी नजर बहुत बहुत धन्यवाद गुणमणि तमाम सूचना।